बंदूक चलाने का एक्सपीरियंस ऑनेस्टली बहुत मज़े का था। हमने दो बंदूकें चलाई हैं, MP5 और G3 हमने चलाई है। और G3 जो है, आप अगर जानते हो, एक तो बहुत हैवी गन है, वैसे भी लाइक वेट वाइज भी हैवी है और वैसे चलाने वाइज भी बहुत हैवी है। Women.